अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ मोहम्मद हमाद एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिकल हब। आज की वीडियो में हम पल्मोनल सीरप के बारे में डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि इसे किस लिए इस्तेमाल किया जाता है और ये किस तरह हमारी बॉडी में जाके इफ़ेक्ट करता है, और इसके अलावा इसके कंट्रा इंडिकेशन के बारे में और इसकी डोज के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं। पल्मोनल सिरप जो है बेसिकली ये एक बहुत ही इफ़ेक्टिव कफ सिरप है, यानी इजीली आपको हर फार्मेसी से, हर मेडिकल स्टोर से ये आपको मिल जाएगा। ये बेसिकली एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे इस्तेमाल होता है, यानी अगर आपको बलगमी खांसी है, अगर खांसी करते हुए बलगम आता है, आपके गले में बलगम है या आपकी छाती में बलगम है यानी रेशा है, इस सूरत में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये क्या करता है कि ये आपके जो गले में या आपकी छाती में रेशा होता है उसको क्या करता है, थिन कर देता है, यानी नरम कर देता है। तो जब आप खांसी करते हैं तो वो इजीली जो है मुंह के ज़रिए एक्सक्रीट आउट हो जाता है। इसके अलावा इसमें जो मेडिसिन यूज़ होती है वो है क्लोरफेनिनामाइन मेलेट। ये जो मेडिसिन है बेसिकली ये एंटी हिस्टामीन है। ये क्या करती है, हिस्टामीन को बॉडी में ब्लॉक करती है, यानी अगर आपका नाक बहता है, आपका नाक बंद है, इसके अलावा अगर आपको गले में खारिश वगैरह होती है या किसी किस्म का भी एलर्जिक रिएक्शन आपको शो होता है तो उस वक्त में ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। यानी ड्राई कफ में भी ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर खुश्क खांसी है आपको तो खुश्क खांसी में भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इसकी डोज की बात करें तो एडल्ट में, यानी ऐसे लोग जो 18 साल से ऊपर हैं, वो दिन में 3 चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी सुबह दोपहर शाम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक चाय का चम्मच आपने इस्तेमाल करना है एक वक्त में। और जो बच्चे हैं यानी जिनकी एज 12 साल से कम है वो इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। 12 साल से ज़ायद उम्र के बच्चे जो हैं इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे इस्तेमाल करने का तरीका बेसिकली ये है कि आपने एक कप में या एक गिलास में आपने गर्म पानी लेना है, नीम गर्म पानी, यानी नॉर्मल गर्म हुआ पानी जो है वो आपने लेना है। उसमें 1 चम्मच जो है आपने सिरप को मिक्स करना है और अच्छी तरह मिक्स करके उसको पी लेना है। इसकी प्रिकॉशन की बात करें, यानी किस कंडीशन में इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, तो सबसे पहले ऐसी ख़वातीन जो बच्चों को दूध पिलाती हैं वो इसे इस्तेमाल नहीं कर सकती। इसके अलावा ऐसी ख़वातीन जो प्रेग्नेंट हैं वो भी इसे इस्तेमाल नहीं कर सकती, यानी डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक आप इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते इन दोनों कंडीशन में। इसके अलावा अगर आपको किडनी का मसला है या लीवर का मसला रह चुका है या किडनी का मसला आपको रह चुका है पास्ट में, तो आप इसे डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। या अभी भी अगर आपको किडनी का मसला है तो आप डॉक्टर से रजू करें, वो इसकी डोज जो है वो एडजस्ट करके आपको बताएगा कि कितनी डोज जो है वो आप इसकी ले सकते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो साइड इफ़ेक्ट इसमें नोज़िया आ जाता है, यानी मतली वगैरह होती है, उल्टी की कंडीशन होती है, इसमें सर में दर्द होता है, इससे चक्कर वगैरह आपको आते हैं। इसके अलावा गर्दन के जो पट्टे हैं उनमें खिंचाव पैदा हो सकता है, आपका पेट ख़राब हो सकता है। और इसके अलावा जो ऐसे लोग जो अल्कोहल यूज़ करते हैं वो इस सिरप को इस्तेमाल करते हुए अल्कोहल भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इससे जो है आपको नींद बहुत ज़्यादा आ सकती है। और इसके अलावा ड्राइविंग करते हुए भी आप इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें जो है वो इसको इस्तेमाल करके बेसिकली नींद आ जाती है, तो ये आपके लिए ख़तरनाक हो सकता है। ये थी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।